गाइस, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करेंगे आप सब बहुत अच्छे होंगे। नखरी वाली मोहिनी की चैनल पे आप सभी का स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ स्नेजिंग वीडियो, जो कि हमें महीने में 2 से 3 बार, क्योंकि नॉर्मली किसी को छींक आती है और किसी को नहीं आती। तो मैं आप लोगों से यही कहूँगी कि आप लोग महीने में 1 या 2 बार छींक को ज़रूर लाया करिए, जिसमें हमारी सांस नली साफ़ होती है और हमारी नाक काफ़ी सही रहती है। तो आज मैं आप लोगों के लिए स्नेजिंग वीडियो आई हूँ। बहुत रिक्वेस्ट भी आती है कि दीदी आपकी स्नेजिंग बहुत अलग होती है, बहुत डिफरेंट होती है, तो बहुत अच्छा लगता है। तो चलिए मैं स्नेजिंग वीडियो लेके आ गई हूँ आप लोगों के लिए। तो स्नेजिंग वीडियो में कुछ भी टेंशन नहीं है, कुछ भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। और इसको करने से हमारा जो भी हार्ट्स और नली और जो भी हमारी सांस लेने की जितनी भी नसें होती हैं, सब बहुत ज़्यादा रक्त संचार उनका अच्छा बना रहता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं स्नेजिंग। और स्नेजिंग करने के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ ये ईयरबड्स, बहुत अच्छी होती है, जिससे हम कान साफ़ करते हैं और इससे हम आज नाक साफ़ करेंगे। ओके, चलो स्टार्ट करते हैं आज का ये प्यारा सा वीडियो। Oh my God. गजब। ओह माय गॉड। तो फ्रेंड्स, मैं ज़्यादा स्टिचिंग मतलब बहुत लंबा वीडियो नहीं बना रही हूँ, छोटा ही बना रही हूँ। तो उम्मीद करूँगी कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। सो वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिया करो। आप लोग वीडियो देख के निकल जाते हो पतली गली से, तो ये मेरी शिकायत है। जैसे आप लोग बहुत सारे कमेंट करते हो ना, ये वीडियो बनाओ वो वीडियो बनाओ, तो वैसे मेरी एक भी शिकायत है आपसे कि प्लीज़ आप मेरी भी थोड़ी एक इच्छा पूरी कर दिया करो, जो कि मेरा भी चैलेंज आप लोगों से रहता है कि चैनल को खूब ढेर सारा प्यार दो, खूब सारे सब्सक्राइबर्स, और जहाँ तक हो सके मेरे वीडियोस को बढ़ाओ, आगे बढ़ाओ। तो वो काम आपके लिए है, और जो आप मेरे को वीडियो बोलते हो वो मैं बनाती ही रहती हूँ आपको। तो वीडियो बहुत ही अच्छा, और जैसा भी आपको लगे तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, टेक केयर, लव यू।